चप्पल वाला बोलता है, मैडम ये लंदन के जूते हैं, रोलांडो नाम तो सुना ही होगा आपने, नीलामी लग रही थी वहाँ से लेकर आया हूँ। ये बोलती है, अरे ये जूते तो मुझे बहुत पसंद है, पर ये मुझे रोलांडो के नहीं लग रहे, ये तो मुझे माइकल जैक्सन के लग रहे हैं। चप्पल वाला बोलता है, ये जूते एक नंबर जूते हैं, इसको पहनकर रोड पर भगोगे तो भाग ही नहीं पाओगे, उड़ोगे। ये बोलता है, अगर ये जूते हमें मिल गए तो भागने की कोई जरूरत ही नहीं है, फिर तो हम गाड़ियों में चलेंगे। ये बोलता है, क्या साहब जी? ये बोलती है, कुछ नहीं, तुम्हें समझ नहीं आएगा। ये बोलता है, मेरे पास 1000 जोड़ी जूते थे, 1000 जोड़ी जूतों की बोली लगी थी और मुझे ये बताया गया था 1000 जोड़ी जूतों में एक सोने के जूते हैं, उन्हें ढूंढते ढूंढते मैं अभी ही आ रहा हूँ, लेकिन मुझे अभी तक नहीं मिले। मुझे तो लगता है मेरा हुतिया काट गए, लेकिन खैर छोड़ो, आप मुझे इसके 1 लाख दे दो। ये 1 लाख रुपए में जूते खरीद लेता है। दोस्तों आगे जो हुआ देखने से पहले वीडियो को लाइक करके कमेंट में हर हर महादेव लिख दो। वो जूते सोने के नहीं थे, उनके साथ फ्रॉड हो गया।